Hello everyone. So let us start with a new subject, that is management accounting, and we are discussing the first chapter of management accounting, a particular topic in it, that is nature and scope of management accounting. So मैं इसकी एक पूरी प्लेलिस्ट आपको आपको मेरे चैनल पे मिल जाएगी, जिसके अंदर हमने पूरे मैनेजमेंट अकाउंटिंग के चैप्टर्स एक पर्टिकुलर फॉर्मेट में डिस्कस किए हुए हैं. तो आप वो पूरा वॉच कर सकते हैं एंड यू कैन लर्न द एंटायर सब्जेक्ट. So, if you have not subscribed to my channel, please subscribe it. So, let us start with the topic. See, management accounting is a part of accounting. Basically, accounting is a part of information system of an enterprise. और वो information क्या होती है जिसमें स्टेक होल्डर्स का इंटरेस्ट होता है. स्टेक होल्डर्स कौन होते हैं? जो कंपनी में जिनका कुछ एक स्टेक होता है, जैसे शेयर होल्डर हो गया, मैनेजर हो गया, क्रेडिटर हो गया, bankers हो गए, even government also. So that is a part of accounting. So accounting is basically the information system where the stakeholders have interest in knowing the accounts of the firm. अब हमें पता है हमारी अकाउंटिंग की 3 ब्रांचेज होती हैं: फाइनेंशियल अकाउंटिंग, कॉस्ट अकाउंटिंग एंड मैनेजमेंट अकाउंटिंग. फाइनेंशियल अकाउंटिंग आप जनरली फर्स्ट ईयर में पढ़ते हैं, वो भी मैंने प्लेलिस्ट पूरी बनाई हुई है सारे चैप्टर्स के साथ. कॉस्ट अकाउंटिंग जनरली आप फोर्थ सेमेस्टर या सेकंड ईयर में पढ़ते हैं, उसकी भी प्लेलिस्ट मैंने पूरी बनाई हुई है. और अब हम फाइनल ईयर में जनरली हम पढ़ते हैं मैनेजमेंट अकाउंटिंग, जिसकी प्लेलिस्ट भी आपको चैनल पे मिल जाएगी. तो देखिए यहाँ लिखा हुआ है, accounting is a part of information system of an enterprise. Such information is provided to people who have an interest in the organization, such as shareholders, managers, debenture holders, bankers, tax authorities, and others. Broadly speaking, on the basis of the type of accounting information and the purpose for which such information is used, accounting may be divided into 3 categories, that is general accounting or financial accounting, cost accounting and management accounting. तो पहले हम इस तीनों का एक एक मीनिंग डिस्कस कर लेते हैं, देन विल मूव टुवर्ड्स द मेन टॉपिक. तो देखिए फाइनेंशियल अकाउंटिंग का मेन कंसर्न क्या होता है? It is an art of recording, classifying, summarizing the transactions so that we can estimate the profit and loss in the organization. हम इसमें फाइनल अकाउंट्स प्रिपेयर करते हैं और एस्टिमेट करते हैं कि क्या प्रॉफिट एंड लॉस आएगा और फिर उनके रिजल्ट्स को इंटरप्रेट करते हैं. और हमें पता ही है हम इसके लिए पी&एल अकाउंट बनाते हैं और बैलेंस शीट, और बैलेंस शीट से ही हमें क्या पता लगता है? फाइनेंशियल पोजीशन ऑफ द फर्म. तो फाइनेंशियल अकाउंटिंग का मेन एम क्या होता है? टू फाइंड आउट प्रॉफिट एंड लॉस एंड टू बेसिकली एस्टिमेट द फाइनेंशियल पोजीशन ऑफ द फर्म. तो देखिए ये क्या लिखा हुआ है इसमें? फाइनेंशियल अकाउंटिंग इज मेनली कंसर्न विद रिकॉर्डिंग बिजनेस ट्रांजेक्शंस in the books of accounts for the purpose of presenting final accounts. It is defined as the art of recording, classifying, summarizing in a significant manner and in terms of money, transactions and events which are at least of financial character and interpreting the results thereof. तो बेसिकली मतलब क्या हुआ कि भाई हमें पता ही है अकाउंटिंग हमारा जो है सिर्फ फाइनेंशियल ट्रांजेक्शन्स को रिकॉर्ड करता है, नॉन फाइनेंशियल ट्रांजेक्शन्स को वो रिकॉर्ड नहीं करता. ठीक है, इसके बाद देखिए क्या लिखा हुआ है आगे इसमें. The information supplied by financial accounting summarized in the following 2 statements at the end of accounting period, generally 1 year. हम अकाउंट जनरली पर ईयर एवरी ईयर बनाते हैं. प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट शोइंग द नेट प्रॉफिट एंड लॉस ड्यूरिंग द पीरियड. बैलेंस शीट शोइंग द फाइनेंशियल पोजीशन ऑफ द फर्म एट अ पॉइंट ऑफ टाइम. ठीक है, द ऑब्जेक्टिव ऑफ फाइनेंशियल अकाउंटिंग इज टू प्रोवाइड इंफॉर्मेशन टू एक्सटर्नल पार्टीज such as shareholders, creditors, employees, potential investors, government agencies, etc. अभी मैं आपको इसमें क्या एक्सप्लेन कर रहा हूँ कि भाई फाइनेंशियल अकाउंटिंग का मीनिंग क्या होता है, कॉस्ट अकाउंटिंग का मीनिंग क्या होता है और मैनेजमेंट अकाउंटिंग का. इसका जो डिफरेंस है आपको नेक्स्ट वीडियो में मिलेगा, जो हम प्लेलिस्ट में आप चेक कर लेना. अब देखिए कॉस्ट फाइनेंशियल अकाउंटिंग के बाद आया कॉस्ट अकाउंटिंग. कॉस्ट अकाउंटिंग की हमें जरूरत क्यों पड़ी? बिकॉज कॉस्ट अकाउंटिंग जो है हमारे को बताता है डिटेल कॉस्ट ऑफ द प्रोडक्ट, जो फाइनेंशियल अकाउंटिंग नहीं बताता. मैं बताया था फाइनेंशियल अकाउंटिंग का मेन ऑब्जेक्टिव क्या है? टू फाइंड आउट प्रॉफिट एंड लॉस. लेकिन कॉस्ट अकाउंटिंग का मेन ऑब्जेक्टिव क्या है? टू डिटरमाइन द कॉस्ट ऑफ द प्रोडक्ट और सर्विसेज. और इसके लिए हम कॉस्ट अकाउंटिंग में कॉस्ट शीट बनाते हैं. ठीक है, और हम वेरियस टेक्निक्स यूज करते हैं, स्टैंडर्ड कॉस्टिंग वगैरह, जिससे हमें पता लगे कि हमारी कॉस्ट जो हमें एक एक्चुअल कॉस्ट कितनी चाहिए, क्या प्रोडक्ट पर उससे ज्यादा कॉस्ट लग रही है
या उससे कम कॉस्ट। तो ये कॉस्ट अकाउंटिंग का मेन एम होता है। इसके अंदर आप टॉपिक बहुत सारे डिस्कस करते हो, मटेरियल कॉस्टिंग, लेबर कॉस्टिंग। तो आपको प्लेलिस्ट में आप चेक कर लीजिएगा अगर आपके सब्जेक्ट है कॉस्ट अकाउंटिंग तो। इसका मीनिंग देखिए क्या है। Cost accounting is the branch of accounting which specializes in providing information about the detailed cost of product or services being supplied by the undertaking. Undertaking means company. Compared with financial accounting, cost accounting is relevant a recent development. It has primarily developed to meet the needs of the management. Profit and loss account and balance sheet are presented to management by financial accounting, but modern management needs much more detailed information that's supplied by these financial statements. Cost accounting provides detailed cost information to various levels of management for efficient performance of their functions. The information supplied by cost accounting act as a tool of management for making optimum use of scarce resources. Scarce resources means limited resources, and ultimately add to the profitability of the business. तो कहने का मतलब यही है कि जब आप कॉस्ट को एस्टिमेट करेंगे, कॉस्ट को कंट्रोल करेंगे, तो आप अपने रिसोर्सेज का ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन कर पाएंगे और उससे आपकी कंपनी की क्या होगी, प्रॉफिटेबिलिटी बढ़ेगी। फिर इसमें देखिए, द टर्म कॉस्टिंग एंड कॉस्ट अकाउंटिंग आर ऑफन इंटरचेंजेबली, और चार्टर्ड इंस्टीट्यूट ऑफ मैनेजमेंट अकाउंटेंट्स जिस ऑफ यूके ने हम एक डेफिनेशन दी हुई है, द टेक्निक्स एंड प्रोसेस ऑफ ascertaining कॉस्ट। दस कॉस्टिंग सिंपली मीन्स कॉस्ट फाइंडिंग बाय एनी प्रोसेस और टेक्निक. It consists of principles and rules that are used for determining the cost of manufacturing a product, maybe a motor car, furniture, chemical, steel, paper, etc. और कॉस्ट ऑफ प्रोवाइडिंग अ सर्विस जिसके अंदर हम इलेक्ट्रिसिटी, ट्रांसपोर्ट, एजुकेशन इंक्लूड करेंगे। कॉस्ट अकाउंटिंग का जो डेटा होता है ना वो बेसिकली इंटरनल यूज के लिए होता है, जबकि फाइनेंशियल अकाउंटिंग में हम जब बैलेंस शीट और पीएनएल बनाते हैं वो हम शो करते हैं पब्लिकली, पब्लिश करते हैं उसको। तो देखिए यहाँ लिखा हुआ है, कॉस्ट अकाउंटिंग इंफॉर्मेशन इज मेनली यूज फॉर इंटरनल यूज, दैट इज फॉर मैनेजमेंट. It is not provided to external parties such as shareholders, creditors, potential investors, etc. Neither do they have any claim on this information except for government agencies to whom cost information may have to be submitted. भाई कॉस्ट शीट, कॉस्ट डेटा गवर्नमेंट एजेंसीज को शो करना पड़ता है, लेकिन एक्सटर्नल पार्टीज को आपको शो करने की जरूरत नहीं होती। फिर इसके अंदर आ गया मैनेजमेंट अकाउंटिंग। मैनेजमेंट अकाउंटिंग कंपैरेटिवली एक रीसेंट डेवलपमेंट कॉन्सेप्ट है। सबसे पहले फाइनेंशियल अकाउंटिंग, फिर कॉस्ट अकाउंटिंग, फिर मैनेजमेंट अकाउंटिंग। देखिए मैनेजमेंट अकाउंटिंग सिंपली इंक्लूड्स बोथ फाइनेंशियल अकाउंटिंग एंड कॉस्ट अकाउंटिंग, दोनों को इंक्लूड करता है। बिकॉज मैनेजमेंट अकाउंटिंग का सिंपल मतलब ये होता है जो मैनेजमेंट के डिसीजंस को इन्फ्लुएंस कर सके, तो उसको हम बोलते हैं मैनेजमेंट अकाउंटिंग। तो मैनेजमेंट का जो डिसीजन है किसी भी चीज को लेकर, वो फाइनेंशियल अकाउंटिंग भी इन्फ्लुएंस कर सकता है, कॉस्ट अकाउंटिंग भी। तो ये दोनों को ही कोलैबोरेट करके क्या बनता है, मैनेजमेंट अकाउंटिंग। ठीक है। अब मैनेजमेंट अकाउंटिंग के कोई अपने रूल्स एंड रेगुलेशंस नहीं होते, ये सिंपली ये मेक श्योर करता है कि कॉस्ट अकाउंटिंग वाले कॉस्ट अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स फॉलो करें और फाइनेंशियल अकाउंटिंग वाले फाइनेंशियल अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स फॉलो करें, और उसके बेसिस पर डिसीजन लिया जाएगा। तो वो हो गया मैनेजमेंट अकाउंटिंग। तो देखिए, द टर्म मैनेजमेंट अकाउंटिंग इज द मॉडर्न कॉन्सेप्ट ऑफ अकाउंट्स as a tool of management. It is a broad term and is concerned with all such accounting information that is useful to management. फिर आईसीडब्ल्यूआई ने एक डेफिनेशन दिया हुआ है, मैनेजमेंट अकाउंटिंग एज अ सिस्टम ऑफ कलेक्शन एंड प्रेजेंटेशन ऑफ रेलेवेंट इकोनॉमिक इंफॉर्मेशन रिलेटिंग टू एन एंटरप्राइज फॉर प्लानिंग, कंट्रोलिंग एंड डिसीजन मेकिंग। तो मैनेजमेंट अकाउंटिंग का मेन जो फंडा होता है, इट इज रिलेटेड विद डिसीजन मेकिंग। अब देखिए इन तीनों में डिफरेंस क्या है, सॉरी रिलेशनशिप क्या है, क्योंकि तीनों ही आपस में क्लोजली लिंक्ड है। बिकॉज वन अकाउंटिंग लीड्स टू अनदर अकाउंटिंग एंड हेल्प द थर्ड अकाउंटिंग। जो मैंने आपको बताया कि मैनेजमेंट अकाउंटिंग दोनों को इंक्लूड करता है। इसमें डिफरेंस क्या है वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है, जो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में एक्सप्लेन करूंगा। तो देखिए इसमें लिखा हुआ है, द थ्री टाइप्स ऑफ अकाउंटिंग, दैट इज फाइनेंशियल अकाउंटिंग, कॉस्ट अकाउंटिंग एंड मैनेजमेंट अकाउंटिंग, आर क्लोजली लिंक्ड. द मैनेजमेंट अकाउंटिंग यूजेस द प्रिंसिपल्स एंड प्रैक्टिसेस नॉट ओनली ऑफ कॉस्ट अकाउंटिंग बट ऑल्सो ऑफ फाइनेंशियल अकाउंटिंग। मैंने आपको बताया दोनों को इंक्लूड करता है। Information provided by financial accounting proves extremely useful for management accounting. For example, profit and loss account and balance sheet become the basis of ratio analysis and comparative financial statements, which are used by management accounting as an important tool of planning and control. तो जो रेशियो एनालिसिस या हम कंपैरेटिव स्टेटमेंट्स बनाते थे, वो बेसिकली मैनेजमेंट को हेल्प करता है टू मेक डिसीजन फॉर प्लानिंग एंड कंट्रोलिंग ऑल्सो।
तो देखिए फाइनेंशियल अकाउंटिंग बेसिकली क्या करता है, रिकॉर्ड्स मेंटेन करता है जो बेसिस बनते हैं हमारे को कॉस्ट कंप्यूटेशन में। इसका मतलब जैसे कई बार हम फाइनेंशियल अकाउंटिंग में अपनी कॉस्ट शो करते हैं तो उसकी डिटेलिंग जो होता है वो कॉस्ट अकाउंटिंग करता है। और फिर कॉस्ट अकाउंटिंग और फाइनेंशियल अकाउंटिंग के बेसिस पर ही मैनेजमेंट अकाउंटिंग हमें किस चीज में हेल्प करता है, इन डिसीजन मेकिंग। तो देखिए यहाँ पे भी ये लिखा हुआ है, फाइनेंशियल अकाउंटिंग रिकॉर्ड्स also become the basis for preparing detailed cost computation and reports. Cost accounting is a more detailed application of financial accounting and provides detailed cost information about products, services, departments, etc. This information is used by management accounting for planning, controlling, and decision making purposes. So, management accounting basically uses both financial as well as cost accounting for planning, controlling, and डिसीजन मेकिंग। तो इसमें देखिए अभी ये रिलेशनशिप को सिर्फ इसने डायग्रामेटिक फॉर्म में एक्सप्लेन किया है। प्रिपेयरिंग प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट एंड बैलेंस शीट वुड गिव फाइनेंशियल अकाउंटिंग, and financial accounting leads to cost accounting, analyzing cost for control and maximizing efficiency. And then it comes to management accounting, which help assist management for planning, decision making and control. तो ये भी हमने सारा स्टडी किया और जो इसका डिफरेंस है मैंने आपको बताया, हम नेक्स्ट वीडियो में चेक करेंगे, वो आप प्लेलिस्ट से चेक कर सकते हैं। अब देखिए इन यूएसए मैनेजमेंट अकाउंटेंट इज कॉल्ड द कंट्रोलर और फाइनेंशियल कंट्रोलर एंड इज अ पार्ट ऑफ टॉप मैनेजमेंट टीम। तो मैनेज यूएसए में देयर इज अ सेपरेट पोजीशन फॉर मैनेजमेंट अकाउंटेंट बिकॉज ही इज known there as controller or financial controller and a part of top management team. नेक्स्ट कम्स व्हाट इज द नेचर एंड कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ मैनेजमेंट अकाउंटिंग। देखिए अभी हम इतना हमने मीनिंग डिस्कस किया, तो ये पहले 3-4 पॉइंट्स हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं कि मैनेजमेंट अकाउंटिंग हमें डिसीजन मेकिंग में हेल्प करता है। ठीक है, मैनेजमेंट अकाउंटिंग यूजेस इंफॉर्मेशन ऑफ बोथ फाइनेंशियल एज वेल एज कॉस्ट अकाउंटिंग इंफॉर्मेशन। और मैनेजमेंट अकाउंटिंग बेसिकली मैनेजमेंट यूज करती है इंटरनल यूज के लिए, और जो फाइनेंशियल अकाउंटिंग होती है दैट इज फॉर एक्सटर्नल यूज। तो देखिए फर्स्ट 3 पॉइंट्स आर क्वाइट सिंपल। तो यहाँ देखिए लिखा हुआ है, द एसेंशियल एम ऑफ मैनेजमेंट अकाउंटिंग इज टू असिस्ट मैनेजमेंट इन डिसीजन मेकिंग एंड कंट्रोल। इट इज कंसर्न विद ऑल सच इंफॉर्मेशन विच कैन प्रूव यूजफुल टू मैनेजमेंट इन डिसीजन मेकिंग। तो जो भी हमने एक्सप्लेनेशन ऊपर भी स्टडी की थी वो आप यहाँ पर भी लिख सकते हैं। सेकेंड यही है, मैनेजमेंट अकाउंटिंग and cost accounting information. Basic accounting information is useful for management accounting, which is derived from financial and cost accounting records. Third, मैंने आपको बताया internal use. Information provided by management accounting is exclusively used for by management for internal use. Such information is not to be given to the parties external to the business, like shareholders, creditors, banks, etc. उनको हमें ये information नहीं देनी होती। अब अगेन मैनेजमेंट अकाउंटिंग मैंने आपको बताया था कि इसके कोई फिक्स स्टैंडर्ड्स नहीं है, ये मेक श्योर करता है कि अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स और कॉस्ट अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स फॉलो हो। और मैनेजमेंट अकाउंटिंग एक प्योरली वॉलेंट्री और नॉन स्टैट्यूटरी ऑब्लिगेशन है। ऐसा नहीं है कि हर फॉर्म को ये करना पड़ता है, बट आजकल मॉडर्न टाइम्स में मैनेजमेंट अकाउंटिंग हैज गेन इट्स इंपॉर्टेंट, बट अभी उसको कोई स्टैट्यूटरी ऑब्लिगेशन या आप कह सकते हो कंपल्सरी ऑब्लिगेशन या कंपल्सरी अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स नहीं मिले हैं जिसके जो ये कहें कि मैनेजमेंट अकाउंटिंग इज नेसेसरी इन बिजनेस। ठीक है, बस मैनेजमेंट अकाउंटिंग आपको ये याद रखना है, इट इज रिलेटेड विद फ्यूचर डिसीजन मेकिंग। ठीक है, बिकॉज इट कंसिडर्स पास्ट इंफॉर्मेशन फॉर मेकिंग और फॉर टेकिंग फ्यूचर डिसीजंस। तो देखिए यहाँ लिखा हुआ है, मैनेजमेंट अकाउंटिंग इज प्योरली वॉलंटरी टेक्निक with no statutory obligation. Its adoption by any firm depends upon its utility, that is usage, and choice, that is desirability. Concerned with the future, as management accounting is concerned with decision making, it is related with future because decisions are taken for the future course of action and not the past. Flexibility, again कोई मैंने बोला कोई पर्टिकुलर अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स नहीं है, प्रिस्क्राइब फॉर्मेट्स नहीं है, तो ये इसके अंदर फ्लेक्सिबिलिटी है, कंपनी टू कंपनी डिफर करता है कि वो कैसे इसको प्रिपेयर करते हैं। तो देखिए अनलाइक फाइनेंशियल अकाउंटिंग, in management accounting there are no prescribed formats for presentation of information to management. The form of presentation of information is left to the wisdom of management accountant who decides which is the most useful format for providing relevant information depending upon the utility of each type of the form and
information. So it means there is no prescribed format to prepare management accounts. Next comes is the scope of management accounting. I hope ये आपको nature and characteristics management accounting की clear हुई. Now let us discuss the last part in this video, that is the scope of management accounting. तो देखिए स्कोप ऑफ मैनेजमेंट अकाउंटिंग, अगेन मैनेजमेंट अकाउंटिंग क्या क्या इंक्लूड करता है. तो अगेन मैनेजमेंट अकाउंटिंग का स्कोप काफी वाइड है, बिकॉज ये मैनेजमेंट अकाउंटिंग जो है फाइनेंशियल अकाउंटिंग और कॉस्ट अकाउंटिंग दोनों को कंसिडर करता है, और साथ में इंटरनल फाइनेंशियल कंट्रोल भी और टैक्स इंफॉर्मेशन को भी कंसिडर करता है. तो देखिए इसमें क्या लिखा हुआ है. मैनेजमेंट अकाउंटिंग हैज अ वेरी वाइड स्कोप. इट इंक्लूड्स नॉट ओनली फाइनेंशियल अकाउंटिंग एंड कॉस्ट अकाउंटिंग, बट ऑल्सो all types of internal financial controls, internal audit, tax accounting, office services, cost control, and other methods and control procedures. Thus, the scope of management accounting includes the following. First, financial accounting, because ये financial accounting और cost accounting दोनों include करता है, जो help करते हैं इसको forecast करने में. तो देखिए, financial accounting provides basic historical data which helps management to forecast and plan its financial activities for the future period. Thus, for an effective and successful management accounting, there should be a proper and well-designed financial accounting system. Second, cost accounting. Many of the techniques of cost control like standard costing, budgetary control, and techniques of profit planning and decision making like marginal costing, cost volume profit analysis, that is CVP analysis, differential cost analysis are used by management accounting. ये भी हमारे सारे मैनेजमेंट अकाउंटिंग की प्लेलिस्ट में जितने भी नाम दिख रहे हैं ना आपको यहाँ पर, मार्जिनल कॉस्टिंग, सीवीपी एनालिसिस, डिफरेंशियल कॉस्ट, ये सारे हम डिस्कस करेंगे. मैनेजमेंट अकाउंटिंग बेसिकली हमें फोरकास्टिंग में हेल्प करता है, बजट्स को प्रिपेयर करने में हेल्प करता है, जो हमें बेसिकली फ्यूचर फोरकास्टिंग में काफी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है. तो देखिए, इन ऑर्डर टू प्लान बिजनेस एक्टिविटीज फॉर द फ्यूचर फोरकास्टिंग, budgeting play a very important role. Forecasting helps in preparation of budgets, and budgeting helps management accountant in exercising budgetary control. ये टैक्स प्लानिंग में भी हेल्प करता है. टू टेक एडवांटेज ऑफ वेरियस प्रोविजंस ऑफ टैक्स लॉज, management accountant has to depend upon tax accounting and planning to minimize its tax liabilities and save more funds for the business. बिकॉज जब मैनेजमेंट अकाउंटिंग में आपने देखा कि भाई ये फाइनेंशियल अकाउंटिंग और कॉस्ट अकाउंटिंग दोनों को कंसिडर कर रहा है, तो उस केस में बेसिकली ये उन दोनों की हेल्प से टैक्स प्लानिंग भी कर सकते हैं. Then prompt and intelligent reporting to management. Both routine and special reports are prepared for the submission to top management, middle order management, and operation level management depending upon their requirements. ठीक है. Cost control procedures. Any system of management accounting is incomplete without effective cost control procedures, जिसके अंदर हम इन्वेंट्री कंट्रोल, लेबर कंट्रोल, ओवरहेड्स कंट्रोल, बजटरी कंट्रोल, ये अगर आपका मेन एम कॉस्ट कंट्रोल नहीं है और आप इफेक्टिवली उसको कंट्रोल नहीं कर रहे, तो मैनेजमेंट अकाउंटिंग इनकम्प्लीट होगा, इनइफेक्टिव होगा. और ये मैंने कॉस्ट अकाउंटिंग में ये सारे चैप्टर्स आपको एक्सप्लेन किए हुए हैं, उसकी प्लेलिस्ट में आप चेक कर सकते हैं. 7 पॉइंट, भाई मैनेजमेंट अकाउंटिंग मेक्स यूज ऑफ वेरियस स्टैटिस्टिकल टूल्स जैसे चार्ट, ग्राफ, ताकि वो मैनेजमेंट को यूजफुल इंफॉर्मेशन एक सिंपल वे में प्रोवाइड कर सके. तो देखिए, वेरियस टूल्स ऑफ एनालाइजिंग एंड प्रेजेंटिंग स्टैटिस्टिकल डेटा like graphs, tables, charts, etc. are used in preparing reports for use by the management. And last 3 points in this comes is, again मैंने आपको बताया था मैनेजमेंट अकाउंटिंग एक इंटरनल डॉक्यूमेंट है, तो बेसिकली वो इंटरनल ऑडिट और इंटरनल फाइनेंशियल कंट्रोल्स के लिए होता है. तो देखिए, management accountant heavily depends on internal financial controls like internal audit, internal check, to plug or to find out loopholes in the financial system of the concern or company. फिर है financial analysis and interpretation. Management accountant employs various techniques to analyze and interpret financial data to make it understandable and usable to the management. Such analysis helps management to achieve its objectives of management in more efficient manner. ठीक है. And last point, manage office services, that is management accountant is expected to maintain and control office routines and procedures like filing, copying, communicating, electronic data processing and other allied services. इसका मतलब क्या है
कि जब आपको एक इंफॉर्मेशन मैनेजमेंट को प्रोवाइड करनी है, तो यू टेक केयर ऑफ मेंटेनिंग द रिकॉर्ड, फाइलिंग द रिकॉर्ड, कॉपिंग द रिकॉर्ड एंड इलेक्ट्रॉनिक डेटा प्रोसेसिंग ऑल्सो। तो ये था स्कोप ऑफ मैनेजमेंट अकाउंटिंग। आप इसमें से कोई भी 7-8 पॉइंट्स पेपर में लिख सकते हैं अगर आपका 9 या 10 मार्क्स का क्वेश्चन आए तो I hope the first video of management accounting is clear to you, where we have discussed the various terms related with financial accounting, management accounting, cost accounting, relationship between them. Plus, we have discussed the nature and scope of management accounting. So, thank you so much. Please like, subscribe, and share our channel, and watch out all the videos in the playlist. We have made videos of various subjects. You can check on our YouTube channel under the playlist option. Thank you so much.